Okay, students, good morning. We had started lesson 3, forest. And on the last class, I had given you a homework to write the advantages of forest. But sirf do bachon ne mujhe bheja hai, advantages of forest, ki kya kya hai. Maine unse kaha tha ki aap mujhe bhej sakte the. But only 2 students have sent, hai na? तो कोशिश करें कि आज मुझे आप भेज दें इन योर पर्सनल नंबर पे भेजो क्योंकि ग्रुप तो खुला है नहीं ग्रुप इज क्लोज फॉर यू पीपल ठीक है द एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट सो वी वेर स्टडिंग फॉरेस्ट एंड वी वेर डूइंग वी हैड डन व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ इट तो नव्या राजपूत एक रिकैप करते हैं अपने क्लास का लास्ट क्लास का रिकैप करते हैं लेट्स डू अ रिकैप ऑफ इट नव्या व्हाट वर द 5 एडवांटेजेस Tell me 2 of it. 2 advantages of forest. Tell me 2 advantages of forest. Navya, unmute kar diya maine aapko. Bol. Yes, ma'am. 2 advantages of Yes, ma'am. Forest prevent floods as the soil. I cannot see you. Mere curtains dikh rahe hain. I cannot see you. Okay. Theek hai. Now. Speak up. Yes, ma'am. Forest also serves as home to many type of animals. The tree provides the air by absorbing carbon dioxide and releasing oxygen. And Mula, next 2 bolo. And Mula. अनमोला सिसोदिया को मैंने अनम्यूट किया है अच्छा वो नहीं हो पाई है चलो अनिद्या नेक्स्ट 2 बोलो यस अच्छा अनमोला इज टेलिंग वेट अ मिनट अनिद्या वेट अनमोला इज टेलिंग लेट अनमोला फिनिश अनमोला 2 मोर फर्स्ट यू टेल मी 2 एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट फॉरेस्ट हेल्प टू ब्रिंग गुड रेनफॉल गुड The trees purify the air. Okay. Next, Daksh Vastava, would you like to add something more to it? Daksh. Ma'am. Anmola, mute karo. Ma'am, tree also help in checking global warming. Very good. By absorbing carbon dioxide, which is the main greenhouse gas. Okay. Anidya, next. Ma'am, forest prevent us from soil erosion and forest also prevent us from flood. Okay. Srishti has raised her hand. Let's see what she wants to add to it. Srishti Bolu, tell me Srishti. The trees purify the air by taking carbon dioxide and releasing oxygen. They prevent floods. They prevent soil erosion by binding the soil with. Akshita. Yes, ma'am. Forest. Also serve as home to many type of animals. These include mammals, reptiles, insects, birds, and wild animals. Right. Absolutely right. Yes. So, that forest, if you are asked to write 5 advantages of forest, you have got ample of it. You have got many of the advantages. But the best is that forest, pehla, dimag mein pehla hi aata hai, jo abhi Akshita ne kaha. That is the first advantage, wo hamare dimag mein aata hai. But forest kya hai? What is forest? It provides shelter, home to all the wild animals, let it be mammal, insect, hai na? To pehla to dimag mein aayega, jungle hai to kya hai? What is jungle? To jungle hai to un janwaro ka rehne ka jagah hai, hai na? So first advantage, aap ekdam jaan ke rakhe, sare bachche, aap pehle hi jaan ke rakhe. कि व्हेनेवर यू आस्क्ड टू राइट 5 एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट पहला जरूर आप ये लिखिए दे प्रोवाइड फूड एंड शेल्टर टू द एनिमल्स है ना चाहे वो मैमल्स हो रेप्टाइल्स हो इंसेक्ट्स हो देन इट प्यूरिफाइज एयर बाय टेकिंग इन कार्बन डाइऑक्साइड एंड गिविंग ऑक्सीजन
इट कूल्स द एयर. उसके बाद जैसे बताया अनिद्या ने, इट प्रिवेंट्स सॉइल इरोजन एंड प्रिवेंट्स फ्लड. सॉइल इरोजन नहीं होगा तो ऑब्वियसली देयर विल बी नो फ्लड. पानी को तो क्या करेगा, इट विल अब्सॉर्ब द वॉटर. फॉरेस्ट क्या करेगा, इट विल हेल्प टू द रूट्स टू अब्सॉर्ब द वॉटर, इट विल इंक्रीज द ग्राउंड वॉटर लेवल. ओके, सो दिस वॉज ऑल अबाउट द एडवांटेजेस ऑफ फॉरेस्ट. आज हम क्या करेंगे, वी विल सी व्हाट आर द फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स व्हिच वी फाइट, है ना. हम कौन कौन से फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स की बात आज करने वाले हैं. अनिद्य प्रदेश अनम्यूटेड है. राजपूत नव्य राजपूत म्यूट हो जाओ बेचा. अक्षत अक्षिता अनम्यूट कर लो अपने आप, म्यूट कर लो अपने आप. ओके, आई एम शेयरिंग माय स्क्रीन. Meanwhile, no annotations, please. मैं बोलती तो हूँ, वैसे आप लोग फिर दे ही देते हैं स्क्रीन पे लाइन. ओके, वैसे मुझे पता है ये पर्पसली नहीं होता, जैसे मोबाइल पे आप हाथ रखते हो वहां स्क्रीन पे टच हो जाता है. सो मेक इट अ हैबिट नॉट टू टच द स्क्रीन ऑफ योर मोबाइल. राधिका रंजन, कैन यू शो मी योर कॉपी, जब तक मैं इसको सॉल्व कर रही हूँ, कैन यू शो मी योर कॉपी, साइंस कॉपी दिखाओ. नहीं, लेसन टू थ्री दिखा, टू दिखाओ. मैम लेसन टू. यस यस मैम. प्लांट. यस मैम. हाँ, कीवर्ड्स ड्राइंग एंड मैम डी क्वेश्चन आंसर एंड मैम ई क्वेश्चन नंबर सेवन ऑफ ई क्वेश्चन ई नंबर. ओके ऐसे ही रैंडमली आपको कभी कभी रोक के देख लिया करूंगी. सारे बच्चे ध्यान रखेंगे इस चीज का कि मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं हर की कॉपी बराबर चेक करूं, रैंडमली मैं कॉपी कर रही हूं. ओके, गुड, वेरी गुड. चलो म्यूट कर लो राधिका, म्यूट करो अपने आप. सी, दिस वर द एडवांटेजेस व्हिच वी स्टडीड, है ना. आज पढ़ेंगे फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स. व्हाट आर द प्रोडक्ट्स व्हिच वी गेट फ्रॉम फॉरेस्ट. फॉरेस्ट है तो पहला दिमाग में आता है पेड़ होंगे, है ना. टिम्बर आता है, है ना, वुड एंड टिम्बर. द फॉरेस्ट प्रोवाइड अ लार्ज नंबर ऑफ थिंग्स दैट आर यूज्ड बाय ह्यूमंस. सम फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स आर वुड एंड टिम्बर. राधिका म्यूट करो अपने आप को प्लीज, म्यूट योरसेल्फ. Okay, so first thing which we get from forest is wood or timber. Wood obtained from for trees are used from the trees in forest is used for making furnitures. है ना? The wood obtained from tree in the forest is used for making furnitures. आप देखेंगे जितनी बड़ी trees होते हैं, शीशम है, देवदार है, ये सारे forest में मिलते हैं. और हमारा we have a dream कि हमारे घर के जो furnitures हो वो शीशम की लकड़ी के हो, अखरोट की लकड़ी के हो. ये आएंगे कहाँ से? क्या आपके घर में आपने अखरोट लगाना है? नो. डू यू फाइंड योर शीशम ट्री इन योर बालकनी? नो. यू आर गेटिंग फ्रॉम दीस फॉरेस्ट ओनली. जैसे कि हमारे घर की खिड़कियां अच्छी लकड़ी की होनी चाहिए, हमारा बेड अच्छी लकड़ी का होना चाहिए. वी शुड हैव, हमारा ड्रीम होता है कि हमारा जो सोफा होगा इट शुड बी प्योर वुड. भाई ये वुड हम कहाँ से तोड़ रहे हैं, कहाँ से ला रहे हैं? यू आर गेटिंग फ्रॉम फॉरेस्ट. सो दिस इज द फॉरेस्ट फर्स्ट प्रोडक्ट ऑफ forest is wood or timber. Wood obtained from tree is the in forest is used for making furnitures. It is also used for making paper and as fuel. भाई wood जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं उसको लोग जलावन में use करते हैं, मतलब as a fuel use करते हैं. लकड़ी पे खाना बनता है. साक्षी कुमारी, आप पढ़ने बैठे हैं कि यू आर प्लेइंग? Okay, so they use for as a fuel also. Paper is also used from this wood. Paper is also made from this wood. This is the reason आजकल क्या कर रहे हैं कि paper less, paper कम use करने के लिए कहा जा रहा है ना. Paper कम use करने के लिए कहा जा रहा है because the more the less the paper is used, the less the wood will be cut. The trees shall be cut.
पहले पेपर आप देखेंगे रेलवे की टिकट्स भी पहले टिकट्स आते थे, अब ये ऑनलाइन या आपके मोबाइल पे मैसेज दे देते हैं और लिख के देते हैं वी आर डूइंग दिस टू सेव द कटिंग ऑफ ट्रीज, है ना. सो दे यूज वी यूज दिस पेपर, वी गेट दिस पेपर ऑल्सो फ्रॉम द वुड ओनली. तो आप जो पेपर बर्बाद करते हैं ना कभी कभी, कि एक पेज लिखा फाड़ा फेंका, फिर लिखा गंदा हो गया फाड़ा फेंका, डोंट डू दैट. Paper B, we are getting from plants, we are getting from trees, we are getting from forest. And the more you will misuse it, the more you will get it. आपको जो चाहिए होगा, अब आपको तो copy चाहिए चाहिए, आपने उसे misuse कर दिया. Again, you purchase another copy. For that, you need to have cutting of wood. ठीक है ना? समझ में आया? Next, medicines and spices. ये तो सबको जानता है कि जितने भी मतलब rare spices हैं, they are obtained from the फॉरेस्ट. इवन मेडिसिन, रामदेव बाबा का जितना भी जड़ी बूटी है ना, ये सारे वही ही आपके मेडिसिन से आते हैं, वो जड़ी बूटियों से आते हैं, जो हमारे आयुर्वेदिक होते हैं दवाई, जो हमारे होम्योपैथिक दवाई होते हैं ये सारे हमारे फॉरेस्ट से आते हैं. अश्वगंधा, आंवला, और अभी क्या, अभी हम लोग क्या पी रहे हैं, इसमें कौन बताएगा? हल्दी नहीं, अभी हम लोग क्या, कौन से पत्ते का, मानसी ने हाथ जाए, कौन सा पत्ता हम लोग पीस के पी रहे हैं या फिर उसको बॉईल करके पी रहे हैं अभी कोरोना में? मैम तुलसी. बोलो मैम, तुलसी का पत्ता. तुलसी तो हमारे घर में मिलता है बेटा, गिलोय. गिलोय सुने हो अभी नाम? गिलोय. अभी लोग वो खोज रहे हैं कहाँ है वो पेड़, मिलता कहाँ है पौधा, मिलता कहाँ है. इट रिजेंबल्स मनी प्लांट, मनी प्लांट की तरह देखने वाले होते हैं, लेकिन ये जंगलों में एम्पल है. हम लोग थोड़े कंसर्न हो गए हैं, थोड़े डर गए हैं, तो ये सारी चीजें हम लोग नेचुरोपैथी पे जा रहे हैं, नेचुरल जो मेडिसिन है. तो वी गेट ऑल दीज फ्रॉम द फॉरेस्ट ओनली. अश्वगंधा, आंवला, ब्राह्मी, ये सारे हमारे बालों के लिए भी अच्छे हैं. अक्षत अक्षिता ने मुझे थम्स अप दिया है. गिलोई खा रहे हो क्या? मम्मी खिला रही है आप लोग को? Yes, ma'am. Okay, बच्चे सारे लोग को बता दूं, अभी आपका इम्यून स्ट्रॉन्ग होना बहुत जरूरी है. यू नीड टू हैव योर इम्यून वेरी स्ट्रॉन्ग. और ये इम्यून स्ट्रॉन्ग कैसे होगा? जब हम अपने अंदर को स्ट्रॉन्ग करेंगे, हम ऐसी चीजें खाएंगे जो हमको हेल्दी बनाते हैं. यू नीड टू हैव अ लॉट ऑफ लेमन, यू नीड टू हैव लॉट ऑफ साइट्रस फ्रूट. अभी का जो फ्रूट्स है, डोंट स्किप एनी ऑफ इट. आपके वेट जो अभी के सीजनल फ्रूट्स है ना, पढ़ा है आप लोगों ने सीजनल फ्रूट्स एंड सीजनल फ्लावर्स, यू डोंट स्किप. आई एम आस्किंग एवरीबडी, ईच एंड एवरीबडी, डोंट स्किप एनी ऑफ द सीजनल फ्रूट्स. एक्सक्यूज मी मैम. हाँ बच्चा बोलो. बोलिए अक्षिता, बोलिए. आई कैन हियर यू. बोलो मैम. मैम इब्राहिम का मतलब ब्राह्मी नहीं है बेटा, ये ब्राह्मी. मैम ब्राह्मी का मतलब क्या होता है? ये ब्राह्मी नहीं है, ब्राह्मी है. ब्राह्मी इट इज. ब्राह्मी ब्राह्मी का मतलब क्या होता है? इट्स अ फॉरेस्ट प्रोडक्ट. ये पत्तों की तरह ही है. ओके मैम. है ना? सो इट ग्रोज इन फॉरेस्ट. So, it's used for medicine. बहुत सारी चीजों में यूज है. ब्राह्मी लोग आप इवन इसमें देखेंगे क्या कहते हैं उसको, अगर आपने ऑयल यूज किया है तो उसमें भी ब्राह्मी यूज होता है. लेट मी चेक अगर मेरे पास कोई ऐसा ऑयल है तो जिसमें ब्राह्मी है. जस्ट अ मिनट. Right now, I'm having a hair oil. Okay, boys and girls, अगर आप अपने आप को म्यूट करेंगे तो मैं स्क्रीन पे आ पाऊंगी. अगर आप लोग म्यूट नहीं करेंगे तो मैं स्क्रीन पे नहीं आ पाऊंगी. तो स्क्रीन पे आने के लिए आप सारे बच्चे अपने आप को म्यूट करो. फर्स्ट म्यूट करो.
ऑल ऑफ यू म्यूट योरसेल्फ फटाफट. अक्षत अक्षिता बड़ा म्यूट कर, बच्चे लोग जल्दी जल्दी म्यूट करो, अपने आप को म्यूट कर लो. बिकॉज स्पीकर मोड में है तो इफ आई डोंट. दीक्षा योर म्यूट योरसेल्फ. दीक्षा म्यूट योरसेल्फ. मैम कैन आई म्यूट? हाँ म्यूट योरसेल्फ. ऑल ऑफ यू म्यूट योरसेल्फ फर्स्ट. ओके सी आई एम शोइंग यू समथिंग. दिस इज द ऑयल. इट इज हेयर ऑयल. कैन यू सी दिस? ओके एक बच्ची को अनम्यूटेड रखती हूँ. अक्षत अक्षिता ने पूछा है इसलिए मैं उसी को अनम्यूट की हूँ. अनम्यूट कर बेटा. Because yes, ma'am. The hair oil, okay? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, now see. If you can read out, I'm bringing very close to it. See, what are you having? इसका मतलब क्या है कि we use it in this hair oil also. मैं पढ़ भी देती हूँ आपके लिए. वैसे आप पढ़ पा रहे कि नहीं मुझे नहीं पता. Sunflower oil. Oh, ma'am, I can't read it. Okay, you can't read it, na? So I'm going to give a screenshot to it. लेकिन इसमें क्या-क्या बताते हैं? Jojoba oil है, onion extract है, Brahmi extract है. Even Brahmi is used, almond oil भी है. तो इससे ही पता चल रहा है. किसी को पढ़ने में आया? कोई पढ़ पाया इसको? मैं इसको बहुत क्लोज लेके गई. नो मैम. अनिता देखो इफ यू कैन रीड आउट. मैम स्क्रीन इज नॉट विजिबल प्रॉपर्ली. ओके लेट इट बी. हम इसको आपको ये करके भेजेंगे स्क्रीनशॉट. तो इसमें भी ब्राह्मी है. सो ब्राह्मी इज यूज एज अ मेडिसिन फॉर ऑयल हेयर आल्सो. हेयर ऑयल के लिए भी इसमें यूज किया जाता है. मेहंदी ब्राह्मी दीज आर ऑल द थिंग्स व्हिच वी गेट फ्रॉम फॉरेस्ट एंड दे यूज एज मेडिसिन. ये मेडिसिन की तरह यूज करते हैं हम इसे. ओके सो अभी अक्षत अक्षिता ने पूछा ना कि मैं व्हाट इज ब्राह्मी. इट्स अ मेडिसिन. इट्स अ यस मैम. यस व्हिच इज यूज्ड एज अ मेडिसिन. ओके चलो मैम आई हैव ब्राह्मी. यू हैव ब्राह्मी. ओके चलो सो दिस इज व्हाट वी ये हम लोगों ने. चलो सो मेडिसिन एंड स्पाइसेस. आप ये भी जाने कि जितने भी इंपॉर्टेंट स्पाइसेस कौन बोल रहा है? वही कह रहे हैं. Why you talking? ब्राह्मी दिखा रहा है. Who is it? आदर्श कुमार 5D अनमोल सिसोदिया. These two boys and girls are unmuted and you people are talking. Okay, so. Not only this medicines, we get the spices even. Rare spices जो होते हैं, मसाले जो होते हैं, we get from these forests only. Okay, next. Gums. Anidya Pradeshi, can you hear me? आपको आवाज आ रही मेरी? Unmute yourself. Anidya. Okay. So, gums are, we get gums, raisins and dyes also. I told you, today thodi si barish hai, isliye ho sakta hai, thodi meeting disturb hogi. Because net issues ho rahe hain. Okay. Many raisins are used for making What do you get? You get the adhesives, you get medicines, you get variety of gums that are used as food. Many resins are found to make varnishes and paints. आपने ये सारा कुछ पढ़ा है क्लास 3 में भी. Harmful insects, harmful इसमें पढ़ा है कि कौन कौन से ऐसे insects हैं जो कि हमें varnishes या paints देते हैं. Lack पढ़ा है ना. ये कहाँ होगा? ये इसी trees में होगा. और ये मिलेगा कहाँ हमें? Forest में मिलेगा. नंदिनी do you remember? कि हम लोगों ने लैक इंसेक्ट्स के हार्मफुल इंसेक्ट्स पढ़ा था क्लास 3 में. याद आ रहे हैं आपको या 4 में पढ़ा होगा?
कहाँ मिलेगा हमें वी ऑल्सो विल गेट इट इन द फॉरेस्ट बहुत सारे डायस भी मिलते हैं हमें जो कि कलर्स को या पेपर कपड़ों को कलर करने में यूज करते हैं. अभी आपने फ्लावर्स एंड फ्रूट्स पढ़ा है उसमें पढ़ा है ना लास्ट क्लास फोर में कि डेनिया मैरीगोल्ड दे आर यूज्ड फॉर टू डाई क्लोथ्स एंड पेपर्स. सो ऑल दीज कलर्स ऑल दीज रेसिन्स ऑल दीज वॉर्निशेस ऑल दीज गम्स वी गेट फ्रॉम द फॉरेस्ट होम. नेक्स्ट स्पेशल लीव्स कुछ स्पेशल लीव हमें मिलते हैं कुछ स्पेशल लीव्स हमें मिलते हैं हमारे फॉरेस्ट से. व्हाट आर दे कितने लोग गुपचुप खाते हैं अभी कितने लोग गुपचुप खाते थे अभी तो नहीं कितने लोग गुपचुप खाते थे बहुत लोगों का हाथ उठ गया. अरे वाह इतने लोग खाते थे वेरी गुड. अब तो नहीं खा पा रहे खा पा रहे हो कहाँ गई हमारी आस्था मैडम कहाँ गई थोड़ा पता करें उन्हें कि आराध्य वर्मा गुपचुप खाते हैं बच्चे. होंगे ना जहाँ गुपचुप वाला हम लोग no, पत्ते के पत्ते का कटोरी बना के देता है ना. yes, ma'am. Yes, ma'am. अभी तो फिर अभी तो कागज की भी कटोरियां वो लोग रखते हैं बट पहले कुछ दिन पहले तक भी मतलब हम लोग देखते थे कि वो क्या कहते हैं इसको पत्तों की वो छोटे छोटे भगोने टाइप का बना के देता है छोटा छोटा कटोरी टाइप का है ना. तो दे आर सर्टेन या फिर किसी घर में बहुत लंबी चौड़ी फैमिली आई हो या घर में शादी हो तो पत्तल आता है पत्तों का बना हुआ थाली प्लेट्स कभी देख उस पे खाया है अदिति कभी ऐसे प्लेट्स पे खाने खाए हो हमारी अदिति पत्ते वाले प्लेट्स पे खाना खाए हैं. यस मैम. हाँ तो ये भी हमें जंगल से ही मिलता है स्पेशल लीव्स हैं अरेका नट लीव्स they use for making disposable plates. Plates में हम लोग खाना खाते हैं उसको फेंक देते हैं. They are disposable plates. उसके बाद tendu leaf एक leaf है which is found in the Orissa. They are said to be the green gold. इनको हम green gold कहते हैं क्योंकि इनके जो पत्ते हैं इनको wrapping purpose में use किया जाता है किसी चीज को मोड़ने के लिए. देखो यहाँ tendu leaves आपको दिख रहा होगा. You can see the tendu leaves over here. Binding purpose. किसी भी चीज को बाइंडिंग बाइंड करने के लिए इसको यूज किया जाता है. ये है तेंदू लीव्स. देखो यहाँ दिख रहा है आपको. यस मैम. यस सो दीज आर द तेंदू लीव्स. यस मैम. ओके सो तो ये तो हम लोगों ने देखा भी है कि बहुत सारे लीव्स को हम लोग भगोने बन छोटे छोटे कटोरियां बनती हैं उसके प्लेट्स बनते हैं उसमें लोग खाना खाते हैं. So that the leaf which is used for making disposable plate, it is areca nut leaves. Underline this. Areca nut leaves are used for to make disposable plates. ये बहुत important question है बहुत बार आता है. Name the leaf which is used to make disposable leaves, disposable plates. And tendu leaf which is also called green gold of Orissa, they are all used for making wrapping things. कोई भी चीज को wrap करने के लिए use. Diksha, what are you looking for? क्या ढूंढ रहे हैं आप? ब्रिजभूषण अनम्यूट करो. कौन से लीफ को ग्रीन गोल्ड कहते हैं? कौन से लीफ को ग्रीन गोल्ड कहते हैं? बुक मत देखो पहले अनम्यूट करो अपने आप. फर्स्ट यू अनम्यूट योरसेल्फ. ब्रिजभूषण अनम्यूट योरसेल्फ फर्स्ट. मैम मैंने आपको अनम्यूट करने बोला तो आप क्लास के बाहर निकल गए घर के बाहर दौड़ के निकल गए. क्यों? हम घर के बाहर नहीं गए थे. आप रूम के बाहर दौड़ते हुए निकल गए. नो मैम. आपको पता है ना यहाँ वीडियो चलता रहता है बच्चे. आप क्या कर रहे हैं आपकी वीडियो? यस मैम. तो फिर कैसे आप कह रहे हैं नो मैम? Thank you.
कैसे आप कह रहे हैं नो मैम विभूषण बोलो Which leaf is called the green gold? Pendu leaf. कहाँ मिलता है? Book देखे तो मुझे भी आता है बोलना. Book देखे तो मैं भी बोल सकती हूँ. मैं मोरिस्टा. Okay. Aditi, which leaf is used for disposable plates? Areca leaves. It is areca nut leaves which are used for making disposable plates. Mute yourself, both of you. Both of you mute yourself. Okay, next. Honey. Useful insects mein aata hai. You all know. We have studied. Useful insects mein aata hai. Large beehives are found in the forest that are used for making honey. Bee wax is also used for making cosmetics and medicines. यानी उसके बाद क्या मिल रहा है हमें हनी बीज से हनी मिल रहा है बी हाइव्स इससे हमें हनी मिल रहा है आपको पता होना चाहिए दिस हनी इज यूज्ड फॉर मेकिंग दिस हनी इज आप जाने कि हनी इज नॉट ओनली यूज्ड फॉर फैट एज ए फैट कटर हम सिर्फ फैट कटर की तरह यूज नहीं करते हनी को लोग बहुत तरह से यूज करते हैं हनी के लोग ब्रेड में लगा के हनी खाते हैं लोग हनी लेमन यूज करते हैं फॉर फैट कटिंग कर लिए हनी इज इटसेल्फ इज एन एंटीसेप्टिक ये एंटीसेप्टिक होता है पता होना चाहिए अगर कहीं कोई कट जाए अगर आप तुरंत वहां पे हनी लगा दे तो घानी होता इज नो वुंड एट ऑल इट हील्स अप द वुंड इजीली ओके सो वी आर गेटिंग दिस हनी आल्सो फ्रॉम द फॉरेस्ट बैम्बूज अभी तो फैशन है बैम्बू के फर्नीचर्स बैम्बू का बेड ये सब का ओके सो दिस स्टैंड इज यूज फॉर मेकिंग बास्केट्स मिलता है ना बास्केट फलों का बास्केट मिलता है ब्रिजेस बनते हैं बैम्बूज के बकेट्स होते हैं इवन बांस के कपड़े भी बनते हैं साड़ियां होती हैं कुकिंग यूटेंसिल्स होते हैं फिशिंग रॉड्स होता है हैंडीक्राफ्ट होता है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यस मैम कैन यू नेम वन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट मेड बाय बैम्बू शिवानी सिंह बताओ शिवानी कैन यू नेम वन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट शिवानी सिंह अनम्यूट करो 5F शिवानी सिंह कैन यू हियर मी 5F शिवानी सिंह अनम्यूट करो यस मैम बोलो कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनता है यूजिंग बैम्बू मैम बास्केट ब्रिज मैंने कहा कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनता है ओके मैम माई टीचर टॉय अम्ब्रेलास वॉकिंग स्टिक शिवानी सिंह को मेरी आवाज नहीं आ रही है इसका मतलब मैं क्वेश्चन कुछ पूछ रही हूँ तो जवाब कुछ और दे रहा है मैम आई वांट टू से बोलो मैम फ्लूट फ्लूट यस बांसुरी बनती है बांस से ये तो कितना इजी क्वेश्चन था वी गेट टॉयज वी गेट अम्ब्रेला वॉकिंग स्टिक्स दीज आर ऑल्सो made from bamboo even bamboo is used as food achar bante hain bans ka achar hota hai are you giggling what you are doing kya kar rahe ho okay so these are the food products forest products which we found see bamboo is very useful plant it is used for making for making blinds brushes canoes carts carved charcoal chopsticks Useful cooking utensils, fans, fences, firewood, food steamers, momos खाए होंगे तो देखे होंगे momos के लिए steamers आते हैं उसमें दिया जाता है furnitures बनते हैं garden tools, hats, incense मतलब अगरबत्तियां particle board, pens, pipes, ply, roofing, scallop, tableware and toothpicks इतने सारे uses हैं bamboos के and we get this bamboo from forest special products kya kya hai aur kya kya cheeze mein forest se milta hai sandalwood chandan ki lakdi lac rubber are some of the special products obtained from the forest so this is all about forest products hum isse zyada aage nahi badhenge aaj
आपका अच्छा काम है, यू हैव टू राइट फाइव प्रोडक्ट फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स विथ इट्स एडवांटेजेस. हाउ डू यू यूज इट इन योर कॉपी, राइट द नेम ऑफ फाइव प्रोडक्ट्स एंड हाउ डू यू यूज इट, हाउ डू यू यूज इट इन योर डेली लाइफ. विल यू बी एबल टू डू इट अनमोला? हो जाएगा? यस मैम. यू कैन टेक द हेल्प ऑफ द बुक, नो प्रॉब्लम, बट आप हेल्प जरूर लें, बट मीनवाइल यू हैव टू write in your own words also. आप अपने words में लिखेंगे, you can take the help of it. No problem. आप अपने book का help ले सकते हैं. You have to write the five forest products along with it. How do it? Do you use it in your daily life? इसका daily life में कैसा usage? ठीक है. Forest products का जैसे हमने अगर लिख लिया medicines, तो which type of medicine you use it? है ना? जैसे अभी बताया ना Brahmi, Aula, they use as medicines. फिर similarly bamboo. तो बैम्बू को क्या यूज करते हैं घर में? उससे देखो मेरे पीछे जो ये है ना, इट्स आल्सो ऑफ बैम्बू. ये जो बना है ना, इज ऑफ बैम्बू. ये बैम्बू का है, बांस का है, केन वुड्स है, केन है ना. सिमिलरली द बैम्बू इज यूज फॉर मेकिंग, जब गर्मी के दिनों में गांव वगैरह में देखोगे हाथ पंखे आते हैं, है ना, वो भी बांस के इसके ऊपर ही रखा जाता है. बैम्बू इज यूज फॉर, अभी बताया आपको कि अचार भी बनता है, एज अ फूड ऑल्सो यूज करते हैं, इसके क्लोथिंग्स भी होते हैं, बुजुर्ग लोग इनको यूज करते हैं एज अ स्टिक, बांस की लकड़ियां होती है उसको स्टिक बना के लोग चलते भी हैं, है ना. स्कैल्प होता है घर में, घर जब बन रहा होता है किसी का, यू विल सी, यू वुड मस्ट हैव फाइंड बैम्बूज के उसके ये की जाती है, उसके ऊपर ही बेस बना करके बैम्बूज ये किया जाता है. किसी घर में कोई शादी हो तो ये बैम्बू स्टिक के टेंट बनते हैं जिसके नीचे लोग खाना खाते हैं. एम आई राइट और रॉन्ग? आराध्या सही बोल रही हूँ? सही या गलत है? ध्यान, she is somewhere out. Okay, so you have to write this. आप इसको लिखेंगे, ठीक है?